सर्दी का मौसम आ गया है और ऐसे में एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, दैट इज़ कफ। तो आज के टाइम में खांसी सभी को हो रही है। आज बेसिक्स ऑफ आयुर्वेदा में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा इजी तरीका जिसके थ्रू आप ड्राई कफ को इजीली हील कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि आपको 1 या 2 लौंग का पाउडर बनाना है, उसको कूट के, और उसके बाद उसमें थोड़ा सा हनी डाल के दिन में 2 से 3 बार आपको लेना है। ऐसा करने से आपका ड्राई कफ तो हील हो ही जाएगा, साथ ही साथ अगर किसी को गले में ड्राइनेस है या खराश की प्रॉब्लम है, गले में दर्द रहता है, वो भी एकदम ठीक हो जाएगा।